आज हम आप सबको आई के उच्चारण वाले शब्द 3 तरह से पढ़ाने जा रहे हैं। बी बी आई आई बी बी बीब बीब यप यफ आई आई बी बी फिब फिब जी जी आई आई बी बी जीब जीब जे जे आई आई बी बी जीब जेब यन यन आई आई बी बी निब निब आर आर आई आई बी बी रिब रिब बी बी आई आई डी डी बीड बीड डी डी आई डी डी डिड डीड यच यच आई आई डी डी हिड हिड के के आई आई डी डी किड हिड यल यल आई आई डी डी लीड लीड आर आर आई आई डी डी रीड रीड बी बी आई आई डबल एल डबल एल बिल बिल यच एच आई आई डबल एल हिल हिल के के आई आई डबल एल किल किल यम यम आई आई डबल एल मिल मिल पी पी आई आई डबल डबल पिल बिल डब्लू डब्लू आई आई डबल डबल विल विल यच एच आई आई के सी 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 के के हिक हिक के के आई आई सी सी के के किक किक यल यल आई आई सी सी के के लिक लिक पी पी आई आई सी सी के के पिक पिक यस यस आई आई सी सी के के सिक सिक डब्लू डब्लू आई आई सी सी के के बिक विक डी डी आई आई यन यन जी जी डिंग टिंग के के आई आई यन यन जी जी किंग किंग आर आर आई आई यन यन जी जी रिंग रिंग यस यस आई आई यन यन जी जी सिंग सिंग टी टी आई आई यन यन जी जी टिंग टिंग डब्लू डब्लू आई आई यन यन जी जी विंग रिंग अब हम आप लोगों को दूसरी तरह से पढ़ाने जा रहे हैं। बी आई बी बीब यफ आई बी फिब जी आई बी जिब जे आई बी जिब यन आई बी निब आर आई बी रिब बी आई डी बिड डी आई डी डिड एच आई डी हिड के आई डी किड यल आई डी लिड आर आई डी रीड बी आई डबल एल बिल एच आई डबल एल हिल के आई डबल एल किल यम आई डबल एल नील पी आई डबल एल पिल डब्लू आई डबल एल विल एच आई सी के हिक के आई सी के किक एल आई सी के लिक पी आई सी के पिक यस आई सी के सिक डब्लू आई सी के विक डी आई एन जी डिंग के आई एन जी किंग आर आई एन जी रिंग यस आई टी एस आई एन जी सिंग टी आई एन जी टिंग डब्लू आई एन जी रिंग। अब हम आप लोगों को तीसरी तरह से पढ़ाने जा रहे हैं। बीब फिब जीब जेब नीब रिब बिड डिड हिड किड लिड रिड विल हिल किल मिल पिल विल हिक किक लिक पिक सिक विक डिंग किंग रिंग सिंग टिंग विंग।